खराब मौसम के चलते अमरनाथ यात्रा आज वाल्टाल मार्ग से निलंबित कर दी गई है, क्योंकि पिछले 2 दिनों से घाटी में भारी बारिश के चलते कई भूस्खलन हुए हैं। एक पुलिस अधिकारी ने कहा कि कई जगहों पर भूस्खलन के कारण काली माता ट्रैक क्षतिग्रस्त हो गया है, जिससे वाल्टाल मार्ग से यात्रा को निलंबित कर दिया गया है। साथ ये जो सारा अमल है वो